الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين والعدوان إلا على الظالمين أصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون صدق الله العظيم. محترم بھائیو دوستو بزرگو, درس قرآن کا یہ سلسلہ رمضان کے مہینے میں موقوف رہا تھا اور اب رمضان کے بعد سے یہ سورہ بقرہ کا درس شروع ہو رہا ہے. اس سے پہلے سورہ فاتحہ کا درس اور آخری 10 سورتیں علم ترہ سے والناس تک, ان کا درس قرآن کریم کا ہم لوگوں نے سن لیا. سورہ بقرہ کا یہ درس ہے. سورہ بقرہ قرآن کریم کی سب سے بڑی سورت کہی جاتی ہے. اس میں تقریباً 40 رکوع ہیں, 286 آیتیں ہیں, ڈھائی پارا کے قریب قریب یہ سورت بن جاتی ہے. اس سورت کا نام ہے سورۃ البقرہ. بقرہ عربی زبان کا ایک لفظ ہے, اس کا مطلب ہوتا ہے گائے. اس سورت میں بیچ میں چل کر آیت نمبر 67 سے 73 تک 6-7 آیتیں اس سورت کی وہ ہے جس میں ایک واقعہ بیان کیا گیا ہے قوم بنی اسرائیل کا, کہ بنی اسرائیل کی قوم کو اللہ جل شانہ نے ایک خاص واقعے کے تحت گائے کے ذبح کرنے کا حکم دیا تھا. تو اس سورت کی 67 سے لے کر 73, 67 سے لے کر 73 تک کی آیتوں میں وہ گائے کا واقعہ ذکر کیا گیا ہے. اسی کو لے کر پوری سورت کا نام سورۃ البقرہ رکھا گیا ہے. اس سورت کے شروع کے حصے میں اللہ جل شانہ نے توحید کو بیان کیا ہے, رسالت کو ثابت کیا ہے کہ اللہ جل شانہ نے انسانوں کی ہدایت کے لیے نبیوں اور رسولوں کا سلسلہ جاری کیا ہے. رسولوں کا ہونا اور آخری رسول تاجدار مدینہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اللہ کی طرف سے امت کی ہدایت کے لیے مبعوث ہونا حق ہے, اس رسالت کو بھی ثابت کیا ہے. اور تیسرا مضمون اس سورت کا جو خاص ہے شروع کے حصے میں, وہ ہے آخرت کو ثابت کیا ہے, موت کے بعد کی زندگی کو. پھر اس لمبی سورت میں بہت زیادہ احکام بیان ہوئے ہیں, احکام اور مسائل بہت زیادہ بیان ہوئے ہیں. آدھے پارے کے بعد سے پونے پارے کے قریب تک, پہلا پارا جب پونا ہو جاتا ہے اس کے بعد سے حضرت ابراہیم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر ہے اور ان کے صاحبزاد حضرت اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ مل کر کعبۃ اللہ کی تعمیر, اور اس کے بعد پھر حج کے مسائل شروع ہوتے ہیں. دوسرے پارے کے شروع کا حصہ کعبۃ اللہ اور حج کے تعلق سے. پھر دوسرے پارے میں آدھے پارے کے بعد سے معاشرتی مسائل, نکاح اور طلاق اور عدت اور کچھ عورتوں کے جو پرائیویٹ مسائل ہوتے ہیں یہ, اور اس کے بعد پھر اخیر تک مالی مسائل. انسان کو جو اللہ جل شانہ نے مال دیا ہے تو مال کمائے کیسے, خرچ کیسے کرے, یہ سب اخیر تک معاملات کے مسائل بیان ہوئے. تو یہ سورت کا مختصر سا تعارف تھا کہ یہ سورت ہے کیا, اس میں ہم کیا کیا چیزیں دیکھنے والے ہیں. اللہ جل شانہ اس سورت کو شروع میں الف لام میم کے ذریعے سے شروع فرماتے ہیں الف لام میم. الف لام میم آپ ایک ایسا ورڈ ہے کہ جس کو حروف مقطعات کے نام سے جانا جاتا ہے لوگوں کے اندر, وہ حروف مقطعات.
मुकत्तात का मतलब होता है कि ये एक एक करके अलग अलग पढ़े जाते हैं। अलिफ अलग पढ़ा गया, लाम अलग पढ़ा गया, मीम अलग पढ़ा गया। वैसे तो लिखा हुआ तो ऐसे है जैसे अलम पढ़ा जाए, अलम, लेकिन हम पढ़ते हैं इसके बावजूद भी अलिफ लाम मीम। किसी सूरत के शुरू में अलिफ लाम रा, किसी में काफ हा या आइन साद। इस किस्म के जो हरूफ है इसको हरूफ मुकत्तात कहते हैं, यानी उसको एक एक करके पढ़ा जाता है। ये हरूफ मुकत्तात चाहे सूरत के शुरू में अलिफ लाम मीम है, या कुछ किसी सूरत में अलिफ लाम रा है, किसी में काफ है, किसी में नून है, किसी में हामीम है, किसी में हामीम आइन सीन काफ है, इनका क्या मतलब होता है? इसके मुतालिक सही बात यही है कि इसका मतलब अल्लाह जल्ल शानहु को पता है। इसका सही मतलब, इसका मतलब अल्लाह जल्ल शानहु ही को बताए सही मतलब। और अल्लाह जल्ल शानहु ने ये अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान नाजिल किया था, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता था इसका मतलब क्या है। हम लोगों को यह कहा गया है कि हम इसके मतलब के पीछे ना पड़े। सूरह आले इमरान की तीसरे चौथे नंबर की आयत है, वल्लज़ी अनज़ल अलैकल किताब मिन्हु आयातुम मुहकमात हुन्न उम्मुल किताब व उखरु मुतशाबिहात। इस कुरान करीम में कुछ आयतें तो वो है जिसका माना और मतलब साफ है, वाज़ह है। अरबी के कवानीन और कुरान समझने के लिए जितनी और जरूरी चीजें हैं वो जिसे पता है वो इसका मतलब पढ़कर समझ सकता है। बहुत सारी आयत वो है, ऐसी आयत को कहते हैं मुहकमात आयत है, और यही असल कुरान करीम की मेन आयत यही है। लेकिन इस कुरान में कुछ आयतें ऐसी भी है जिसको मुतशाबिहात कहते हैं, जैसे ये अलिफ लाम मीम है और इस जैसे जो हरूफ मुकत्तात है वो। और किसी जगह कुरान करीम में आप देखेंगे आयत आ रही है यदुल्लाहि फौका अयदीहिम, कि अल्लाह का हाथ इन लोगों के हाथ के ऊपर है। लफ्ज यद, यद का तर्जमा होता है हाथ, तो तर्जमे तो हमें पता चल गया कि हाथ, लेकिन यहाँ हाथ से हाथ का मतलब हाथ ही है या इसका मतलब अल्लाह की मदद है कि अल्लाह की मदद उनके साथ है, ये मतलब है। या है कि फिर जब हाथ मतलब है तो अल्लाह का हाथ कैसा है, तो इसको कहते हैं मुतशाबे आयत, कि इसका करेक्ट मतलब सही तौर पर वाजे नहीं होता है। ऐसी जितनी आयत है कुरान करीम में, चाहे हरूफ मुकत्तात की हो या इस किस्म की कि जिसका मतलब साफ तौर से वाजे नहीं हो सकता है, तो ऐसी आयतों को मुतशाबिहात कहा जाता है। और इसके मुतालिक कुरान करीम का ही हुक्म यह है, अल्लाह ही का हुक्म यह है कि ऐसी आयतों के मतलब तलाश करने में पीछे न पड़ा जाए। फ़ाम्मा लज़ीन फ़ी क़ुलूबिहिम ज़ैग़ुन, कि जिन लोगों के दिलों के अंदर टेढ़ापन होता है, जिनके दिलों के अंदर बिगाड़ होता है, वो लोग ऐसी आयतों के पीछे पड़ते हैं। इसलिए कि ये तो इम्तिहान है, इम्तिहान है ये कि अल्लाह जल्ल शानू ने फरमाया कि इस आयत में नहीं पढ़ना है तो नहीं पढ़ना है। अल्लाह ने फरमाया फलानी आयत का मतलब समझो और उस पर अमल करो तो करना है। हम तो बंदे हैं ना, बंदे तो मुकम्मल ताबे और मुत्तबे होते हैं। मुस्लिम का मतलब क्या? मुकम्मल फरमा बरदार। तो हमें कहा गया कि इन आयतों के मतलब के पीछे नहीं पढ़ना है, इसलिए कि ये तो राजहाय सरबस्ता है, अपनी जबान में समझो तो ये कोड वर्ड है अल्लाह जल्ल शानहु और अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बीच के कोड वर्ड है। तो अलिफ लाम मीम का मतलब यही है कि इसका मतलब अल्लाह जल्ल शानहु ही को पता है। फिर आगे फरमाते ज़ालिकल किताब ला रैब फीह, कि ये किताब है कि इसमें कोई शक नहीं है। अल्लाह जल्ल शानहु यहाँ पर कुरान करीम को किताब के लफ्ज से जिक्र कर फरमा रहे हैं। ये कुरान करीम जो अब शुरू हो रहा है और अखीर तक है। एक बात इससे पहले ये भी हम समझ लें कि यहाँ पर पहले सूरह फातिहा आई, फिर सूरह बकरा आई, उसके बाद फिर सूरह आले इमरान आएगी, फिर सूरह निसा है, सूरह माईदा। ये जो तरतीब है सूरतों की, ये तरतीब लोगों की बनाई हुई नहीं है, हालांकि नाजिल होने के अतबार से ये सूरत बाद में नाजिल हुई है, मदीना शरीफ में नाजिल हुई है, मदनी सूरत है ये।
जो मक्के में नाजिल हुई वो पहले नाजिल हुई अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के शुरू के दौर में, नबुवत के बाद के उसमें नाजिल हुई, और मदनी सूरतें मदीना मुनव्वरा जाने के बाद नाजिल होने वाली सूरतें हैं। इस हिसाब से तो ये पीछे आनी चाहिए थी, जो मक्की सूरतें वो पहले आनी चाहिए थी, लेकिन ये जो तरतीब बनाई गई है, पहले सूरह फातिहा, सूरह फातिहा मक्का में नाजिल होने वाली है, फिर ये सूरह बकरा है, सूरह आले इमरान है, ये मदनी सूरतें हैं। ये लोगों की बनाई हुई तरतीब नहीं है कि भाई सहाबा ने बना दी या इनके बाद के लोगों ने बना दी या जिन लोगों ने कुरान करीम को प्रेस में छपवाया था तो उनको सेटिंग ऐसा जमता था कंप्यूटर में टाइप करने में तो इस तरह से इन्होंने बना के दे दिया, ऐसा नहीं है। ये तरतीब अल्लाह जल्ला शानहु की तरफ से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्बे अथहर पर नाजिल की गई थी और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद ये तरतीब बनवाई है। वैसे तो कुरान करीम थोड़ी थोड़ी आयतें नाजिल हुई, कभी ये आयत हुई, कभी इस सूरत में से नाजिल हुई, कभी फलानी सूरत नाजिल हुई, मदीना जाने के बाद कुछ और नाजिल हुई, लेकिन जब पूरा कुरान करीम नाजिल हो गया है तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तरतीब के साथ रखवाया कि इस आयत को यहाँ रखो, इस सूरत को यहाँ रखो, इस सूरत को यहाँ रखो। तो ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से और हुजूर पर भी अल्लाह जल्ल शानहु की तरफ से नाजिल की हुई तरतीब है। तो इस तरतीब में सूरह बकरा है जिसमें अल्लाह जल्ल शानहु फरमाते हैं ज़ालिकल किताब, ये वो किताब है जिसमें कोई शक नहीं है। तो यह किताब के लफ्ज से बोल रहा है, इससे पता चलता है कि ये कुरान करीम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में ही किताब की शक्ल में पूरा जमा हो गया था। ऐसा नहीं है कि कुरान करीम, ये बात ज़रूर है कि जब कुरान करीम नाजिल होता था जिस वक़्त जो आयत नाजिल होती थी तो उस वक़्त अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही लिखने वाले सहाबा में से किसी सहाबी को बुलाते थे और कहते थे कि भाई अल्लाह ने फलानी आयत नाजिल फरमाई है, अब उसे लिख लो। तो उस वक़्त जो लकड़ा पास में होता था या एक चमड़ा पास में होता था, दरख्त का पत्ता पास में होता था, जो चीज लिखने की मौजूद होती थी, इसलिए कि ये पेपर तो उस टाइम पे इतने अवेलेबल नहीं थे, तो जो चीज होती थी मौजूद उस पर वो आयत लिख ली जाती थी। अब ऐसी जो लिखी हुई आयत है, अब अगली नमाज में सहाबा जमा हुए तो जिसने लिखी हुई है और जिसको पता ये आयत नाजिल हुई है वो सहाबी दूसरे के साथ डिस्कस करते थे कि फलानी आयत नाजिल हुई है, तो सबको शौक था ना, तो सब लोग अपनी अपनी कॉपी बना लेते थे, अपने चमड़े पे, अपने लकड़े पे, अपने पास पत्ते पर लिख लेते थे, उसको घर ले जाते थे, अपने घर के लोगों में उसका मुजाकरा करते थे कि भाई आज अल्लाह जल्ल शानहु की तरफ से कुरान की आयत नाजिल हुई है, इसको याद भी कर लो और इस पर अमल करना शुरू कर दो। तो इस तरह से कुरान करीम जो आज नाजिल हुआ है, एक दो दिन में या चंद दिन के अंदर हर घर में वो आयत मौजूद होती थी और एक एक करके सारी आयतें लोगों को याद भी होती थी और लोग उस पर अमल भी शुरू कर देते थे। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से और आपके इशारे से कुछ सहाबा इसको एक साथ जमा भी करना शुरू कर रहे थे कि भाई मेरे पास इतनी इतनी आयतों की कॉपियां मौजूद है, जो नहीं है वो फलाने के पास है, तो पत्ते पे लिख कर रख दिया। यानी एक साथ पूरा एक पेज में तो नहीं आया, लेकिन सारी आयतें अलग अलग से एक सहाबी के पास सारी कलेक्शन सारा मिल जाए, ऐसे बहुत सारे साहब आते। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने के बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु ने इसको सरकारी तौर पर सारी जमा करवाई। वैसे इंडिविजुअली अपने शौक के एतबार से साहबा ने अपने अपने एतबार से अपना कलेक्शन जमा करके रखा था, लेकिन सरकारी एतबार से कि भाई अब हुकूमत के एतबार से कुरान करीम को एक साथ जमा किया जाए और एक हुकूमत की तरफ से बनाई हुई एक ऑथेंटिक सरकारी कॉपी बनाई जाए और उसको जहां जहां इस्लामी हुकूमत है वहां भेज दी जाए, वो बाद में हुआ। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में ये किताबी शक्ल में आ गया था, इसीलिए तो इसको किताब कहते हैं। दूसरी जो आसमानी किताबें पहले नाजिल हुई थी उसमें ऐसा नहीं था। इंजील जो है हजरत ईसा आला नबीना अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई थी, लेकिन वो लिखी हुई नहीं थी। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह जल्ल शानहु ने आसमानों पर उठा लिया, जिंदा आसमानों पर उठा लिया, उसके 60 या 65 साल के बाद ऐसे लोग जिन्होंने ईसा अलैहिस्सलाम से इंजील की आयतें सुनी हुई थी और उनके साथ रहते थे और इंजील याद की हुई थी, तो ऐसे लोगों ने अपनी याददाश्त से लिखवाना शुरू की। तो ऐसे
ईसा अलैहिस्सलाम की मजलिस में बैठने वाले इनके खादिमीन और इनके शागिर्दों में से चार शागिर्द ऐसे मशहूर हुए कि जिन्होंने इंजील का बहुत सारा हिस्सा अपनी याददाश्त से लिखवाया। तो ऐसे इंजील के चार नुस्खे अभी भी दुनिया में मशहूर है, लेकिन वो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के दुनिया से उठाए जाने के 60 या 65 साल के बाद से लिखवाना शुरू हुआ है। तो वो याददाश्त से लिखवाया है और उसमें जाहिर सी बात है कि कमी बेशी हो सकती है, जिसका नतीजा यह हुआ कि चार इंजील के नुस्खे आज जो मशहूर है, बाइबल के चार नुस्खे, इसमें आप देखेंगे कि किसी के अंदर एक चीज हलाल है तो वही चीज दूसरे नुस्खे में आराम भी बतलाई जा रही है। लेकिन कुरान करीम के लिए अल्लाह जल्ल शानहु की हिफाजत का ही निज़ाम बना कि कुरान करीम खुद नबी की जिंदगी के अंदर ही ये पूरा जमा हो गया था, इसलिए उसका एक एक लफ्ज आज तक, उसका एक एक हर्फ, एक एक नुक्ता ये आज तक उसी अंदाज में मौजूद है जैसा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ। इसलिए फरमाते ज़ालिकल किताब ला रैब फीह, इसके अंदर कोई शक नहीं है, ये अल्लाह के दर, ये हमारे पास जो आयत है, ऐसा नहीं है कि भाई बात के लोगों ने अपनी याददाश्त से लिखवाया था इसलिए अल्फाज अपनी तरफ से, वर्ड्स अपनी तरफ से बना दिए है, ऐसा नहीं है। ये हमारे पास जो मौजूद है कुरान करीम का नुस्खा, ये बिल्कुल अल्लाह की तरफ से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्ब अथहर पर नाजिल होने वाली ये अल्फाज है, इसमें कोई शक नहीं है कि अल्लाह की तरफ से है। और इसके अंदर जितनी बातें बयान की गई है, चाहे वो बातें आखिरत के हालात के अतबार से हो या दुनिया की छुपी हुई हकीकतों के बारे में हो, या हमारे अंदर जो पार्ट्स ऑफ बॉडी रखे हुए अल्लाह ने इसकी हकीकत बयान करते हुए हो, या दुनिया के समंदर और दरख्त और हवाएं और इसका जो जिक्र किया गया है, जितनी भी बातें जिक्र की गई है, चाहे पिछली कौमों के वाकयात बयान किए गए हैं, उन नबियों पर आने वाले हालात बयान किए गए हैं, या आइंदा कयामत से पहले आने वाले हालात बयान किए गए, बिल्कुल सब हक और सच है, इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं है। शक वही आदमी कर सकता है कि जिसके पास सही अकल ना हो, इसलिए कि इसके ऑथेंटिक होने की इतनी ज्यादा दलीलें और प्रूफ मौजूद है कि जो लोग इस पर ईमान नहीं लाते वो भी उसको ऑथेंटिक मानते हैं। तो अब इसमें शक वही आदमी कर सकता है जिसके पास सही अकल ना हो, इसलिए फरमाया ज़ालिकल किताब ला रैब फीह, ये वो किताब है कि जिसमें कोई शक नहीं है, हुदल लिल मुत्तकीन, और ये किताब हिदायत बनती है मुत्तकीन लोगों के लिए। वैसे तो कुरान करीम सब के लिए है, कुरान सिर्फ दीनदारों के लिए है या कुरान सिर्फ मुसलमानों के लिए है? हम लोगों की मेंटालिटी भी धीरे धीरे ऐसी बनी हुई है जैसे सारे मजहब के लोगों ने बनाया हुआ है कि भाई हमारा ये मजहब है, मजहब का ये नाम है और ये धर्म ग्रंथ है और हमारे ये धर्म गुरु है। इस तरीके से हमने भी बना लिया कि भाई हमारे मजहब का नाम इस्लाम है और मोहम्मद पैगंबर साहब हमारे धर्म गुरु है और कुरान हमारा धार्मिक ग्रंथ है, बस बना लिया। अरे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ हमारे नबी नहीं है, खुद कुरान कहता है तबारक अल्लज़ी नज़ल अल-फ़ुर्क़ान अला अब्दिही लियकून लिलआलमीन नज़ीरा, तमाम आलमीन के लिए, कयामत तक आने वाले तमाम इंसानों के लिए और जिन्नातों के लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी और रसूल बनाकर भेजा गया। ये गैर मुस्लिमों के भी है, ये क्रिश्चियनों के भी है, ये यहूदियों के भी है, ये मुसलमानों के भी है, उन लोगों के लिए भी नबी है जो लोग किसी धर्म को नहीं मानते, सबके लिए है। ऐसे कुरान करीम भी सबके लिए है, कुरान की सारी बातें, सारी तालीमात सबके लिए है, लेकिन कुरान करीम से सही फायदा वही लोग उठाएंगे जो मुत्तकीन होंगे। इस आयत का मतलब यह है हुदल लिल मुत्तकीन कि यह हिदायत बनती है मुत्तकीन लोगों के लिए। तो इसका ये मतलब नहीं है कि दूसरे लोगों के लिए कुरान नहीं है, जो मुत्तकी हो वही कुरान पढ़े और वही कुरान पर अमल करे, बाकी लोगों के लिए ऐसा नहीं है। इसका मतलब यह है कि ये है तो सबके लिए, जैसे सूरज है ना, सूरज उसकी रोशनी सबके लिए होती है, सूरज ऐसा कह के रोशनी भेजता है कि मैं फला फला के लिए रोशनी भेजता हूँ, बाकी लोग के लिए रोशनी नहीं है। सूरज जब तुलू होता है तो पूरे आलम को रोशन करता हुआ सबको अपनी रोशनी भेजता है, गर्मी भेजता है, लेकिन उसकी रोशनी से फायदा कौन उठा सकता है? जो देखने वाला है, जिसके पास आंखें ही नहीं है ना, उसके लिए तो दिन रात दोनों बराबर है, दिन की रोशनी और रात की तारीखी उसके लिए दोनों बराबर है।
ऐसे ही इस कुरान करीम की रोशनी और उसके नूर से, इसकी हिदायतों से और इसकी बरकतों से वही लोग फायदा उठा सकते हैं कि जिनके पास दिलों की आंख होती है, जिनके दिल में नूर होता है, जिसको कुरान करीम ने मुत्तकीन के लफ्ज से जिक्र किया है कि ये हिदायत बनता है। पैगाम तो सबके लिए है लेकिन कबूल कौन करता है? जैसे आसमान से बादल बारिश बरसाता है ना, कुरान करीम ने हम लोगों की मिसाल बयान करते हुए इसको जिक्र किया है। आगे आया गया जब कुरान में कि बादल बारिश बरसाता है तो सब जमीन पर बादल बारिश बरसाता है, लेकिन कौन सी जमीन सैराब होती है, कौन सी जमीन के अंदर ये खेतियां और फल और फूल ये सब कौन सी जमीन में उगता है? जिसके अंदर जज्ब करने की सलाहियत हो, जो पथरीली जमीन हो, जो पहाड़ वाली जमीन हो, वो उसमें थोड़ी ना ये सब सब्जाजार और खेतियां और फल और फूल उगते हैं। उसके अंदर जज्ब करने की सलाहियत नहीं होती है। ऐसे कुरान करीम हिदायत बनता है उन मुत्तकीन के लिए कि जो अपने दिलों को इताअत के लिए, जो अपने दिलों को हिदायत हासिल करने के लिए खोल कर रखते हो, जो खोल कर रखते हो। कुरान करीम ने एक और जगह जिक्र किया है, इन्नल्लाह ला युगय्यिरु मा बिकौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअन्फुसिहिम, कि अल्लाह जल्ल शानहु उस कौम की हालत नहीं बदलते जो खुद अपनी हालत बदलने का एहसास न रखते हो। तो जो लोग हिदायत के तलबगार होते हैं, कुरान उनके लिए हिदायत बनता है। तो वो हिदायत का तलबगार कौन लोग हैं? मुत्तकीन का मतलब क्या है? आगे की दो आयतों में उन मुत्तकीन की सिफात और वो क्वालिटीज जिक्र की गई है कि जिसके जरिए से ये जस्टिफाई हो सकता है कि ये मुत्तकी है। मुत्तकीन के लिए कोई अलग से शक्लो सूरत नहीं होती, ये इंसानों में से ही होते हैं। लेकिन वो मुत्तकीन कौन है कि जिनके अंदर ये क्वालिटी हो, ये लोग मुत्तकीन है जिनके अंदर ये सिफात हो। तो आगे की आयत में वो सिफात जिक्र की जाएगी, तो उन सिफात को हम अगले दर्स में सुनेंगे और उन सिफात को हम अपने अंदर लाने की कोशिश करेंगे। अल्लाह जल्ल शानु हमें सही समझ और अमल की तौफीक नसीब फरमाए। सुभान अल्लाह, सुभानक अल्लाह, बिहम्दिक।